आह! आप भी ऐसा गर्मियों में कहोगे जब आप ये टेबल फैन भाई ऑर्डर करोगे। सबसे पहली बात तो इतनी गर्मियों में सबसे ज़्यादा भाई लाइट इंडिया में बहुत जाती है। तो क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना, यहाँ से केबल से भी यूज़ कर सकते हो, वरना आप केबल फ्री भी यूज़ कर सकते हो। हाँ जी, इसके अंदर रिचार्जेबल बैटरी जो कि चार्ज होती है और जैसे ही आप केबल से इसको निकालोगे स्पीड और तेज़ हो जाती है। बटन दबाओगे, ये ऑटो स्विंग मोड पे ऑन हो जाता है और ये ऑटो स्विंग करेगा भाई। इसमें स्लीप मोड भी है जिसमें और साइलेंट हो जाता है रात में। विद दैट इसमें 10 स्पीड एडजस्टमेंट है, यहाँ पर आप देख सकते हो, जिससे आप अपनी मर्जी से तेज ज़्यादा करो। टिल्ट फंक्शन भी होने वाला है जो कि प्रॉपर 90 डिग्री के एंगल तक पे टिल्ट कर जाता है। तो भाई सबसे नेक्स्ट लेवल टेबल फैन आपके लिए लाया। तो जिसको बाय करना है बाय कर सकते हैं acetechgadgets.com से। और अगर प्राइस चाहिए इस प्रीमियम आपका वायरलेस फैन का, तो अभी के अभी कमेंट कर देना फैन और आपके सीधा डीएम में चला जाएगा। और ऐसी तगड़े प्रोडक्ट्स के लिए फॉलो कर देना अभी के